पैंथर पूरी रात फोन चलाकर मजे से सो रहा होता है, तभी उसका अलार्म बजने लगता है। मेरा दिमाग खराब मत कर। तो ये साला सोते सोते साइड टेबल से हथौड़ा निकालता है, बाप रे। फिर घड़ी को ड्रॉर में डालकर दोबारा सो जाता है। लेकिन तभी रेडियो में आइटम सॉन्ग बजने लगता है। दिमाग खराब हो रहा है। तो ये साला इसका तार काट कर गाना बंद कर दे। मुझसे कोई स्मार्ट। दोबारा गधे बेचकर सोने लगता है, तभी इसकी गर्लफ्रेंड का फोन आ जाता है। बाबू आपने थाना खाया? नहीं, अरे खतरनाक लोग। पैंथर को सोते सोते